एक भाई ने सवाल किया है कि अब खांसी और बलगम है, 3 काम करो। मेरे मोहतरम भाइयों, खांसी जितनी मर्जी शदीद हो, जितनी मर्जी ज़्यादा हो, लंबा सजदा करो। मैंने किताब लिखी नमाज एंड मॉडर्न मेडिकल साइंस, उसमें मैंने लोगों को बताया कि लंबा सजदा करो। तो लंबा सजदा करो पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे, खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है आजकल मेरे मोहतरम भाइयों, भाप लो, भाप लो। पानी गर्म करो, उसमें लौंग, किस चीज़ की? लौंग, सिर्फ लौंग, लौंग डालो, उसकी भाप लो। और मेरे मोहतरम भाइयों, खांसी के लिए मैं अक्सर एक दवाई बताता हूँ। 1 गिलास पानी लो, उसमें 10 छुहारे, 10 बादाम, 2 चम्मच गुड़ और 1 चम्मच हल्दी, ये डाल के खजूर की छुहारों की गुठली निकाल लो, पानी के अंदर इसको ग्राइंड करके इसका शेक बना लो। इसको मिट्टी की हांडी में डालो, इसको इतना पकाओ, इतना पकाओ, इतना पकाओ कि 1 गिलास आधा रह जाए। यकीन मानिए इतना ज़बरदस्त नुस्खा है कि मैंने आज तक जितने लोगों को ये दिया है, किसी ने ये नहीं कहा कि डॉक्टर साहब फ़र्क नहीं पड़ा। मुमकिन है 1 बार, मुमकिन है 2 बार आपको बनाना पड़े, और इसी से आप इंशाल्लाह आपकी खांसी। बादाम, छुहारा, 2 चम्मच गुड़ और 1 चम्मच हल्दी,